नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब में आपका फिर से स्वागत है। मैं बोल रहा हूं मुकेश कुमार अपने यूट्यूब चैनल एम्बिशन ट्यूटोरियल एंड कंसल्टेंसी से। आज का वीडियो कंपटीशन सीरीज पर आधारित है, जिसका टाइटल है सामान्य विज्ञान भाग 2। सामान्य विज्ञान का यह दूसरा भाग है। पहला भाग मैंने ऑलरेडी रिलीज कर चुका हूं। कृपया इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको विशेष फायदा हो सके। यह वह प्रश्न है जो किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछा जा चुका है और आने वाली परीक्षाओं में यह काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। आइए हम एक एक क्वेश्चन को चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, एम्पियर मात्रक है। एम्पियर मात्रक है, एम्पियर किसकी मात्रक है? तो इसका ऑप्शन होगा सी, विद्युत धारा। विद्युत धारा का मात्रा एम्पियर है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2, ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो इसका ऑप्शन होगा बी, ज्योति फ्लक्स। ज्योति फ्लक्स का है। दाब का मात्रक कौन है? दाब का मात्रक पास्कल है, यानी कि इसका ऑप्शन होगा ए। इसका ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जब 2 किलोग्राम वाले द्रव्यमान पर 5 न्यूटन का बल लगाया जाता है तो उत्पन्न होने वाला त्वरण क्या होगा? तो इसका ऑप्शन होगा ए। इसका ऑप्शन होगा ए। ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। रॉकेट डैश के सिद्धांत पर कार्य करता है। खाली जगह को भरना है। तो रॉकेट किसके सिद्धांत पर काम करता है? तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। तो इसका ऑप्शन होगा डी, 5 का डी। 5 का डी होगा। आप यहाँ देख सकते हैं 5 का डी। ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बल का गुणनफल क्या होगा? है। बल का गुणनफल है, क्या है भाई? तो बल यानी कि फोर्स। फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है? मास इनटू एक्सेलरेशन। तो इसमें मास क्या है? द्रव्यमान। ठीक है ये, और एक्सेलरेशन त्वरण, यानी इसका ऑप्शन होगा बी, 6 का होगा बी। आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक बीकर में पानी का बर्फ तैर रही है। जब बर्फ पूर्णतः पिघल जाएगी तो बीकर में पानी का तल क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, उतना ही रहेगा, या पहले बढ़ेगा या बाद में घटेगा? तो इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा सी, उतना ही रहेगा। ना बढ़ेगा ना घटेगा, उतना ही रहेगा। इसका ऑप्शन होगा सी। सूर्य में निरंतर ऊर्जा का सृजन किस कारण होता है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन। ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगा? तो उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी। ठीक है। उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी। तो 9 का ऑप्शन बी होगा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? जब दूध से क्रीम हम निकालते हैं तो उसमें कौन सा बल लगाया जाता है? यानी मथनी से जब महते हैं दूध को तो उसमें कौन सा बल लगता है? उसमें लगता है अपकेंद्रीय बल, यानी कि ऑप्शन ए होगा। ठीक है। निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है? फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा चार्ल्स बेबेज। ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इंटीग्रेटेड चिप यानी कि आईसी, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप यानी कि आईसी पर किसकी परत होती है? तो इसका सही उत्तर है सिलिकॉन। सिलिकॉन की परत होती है। ठीक है। सिलिकॉन की परत होती है। ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, 1 किलो बाइट किसके तुल्य होता है? कंप्यूटर साइंस में 1 किलो बाइट 1 KB किसके बराबर होता है? ये 1024 के बराबर होता है। ठीक है। तो इसका ऑप्शन होगा बी। ठीक है। आगे बढ़ते हैं। www का पूर्ण रूप है, URL बार में ये इसको लिखा जाता है, एड्रेस बार में इसको लिखा जाता है www। इसका पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप होता है वर्ल्ड वाइड वेब। ठीक है। वर्ल्ड वाइड वेब। इसका सही उत्तर होगा सी, ऑप्शन सी, यानी 14 का सी। क्वेश्चन नंबर 15, कैड का तात्पर्य है किससे? कैड का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन। कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन आप यहाँ देख सकते हैं, यानी कि ऑप्शन बी, 15 का ऑप्शन बी। 16 का, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में सर्वप्रथम
नोबेल पुरस्कार किसको प्रदान किया गया था? J.H. वांठप को, यानी कि 16 का डी होगा, 16 का डी। आगे बढ़ते हैं। न्यूक्लियन सामान्य नाम किसके लिए है? न्यूक्लियन सामान्य नाम किसके लिए है, यानी न्यूक्लियन किसके लिए, इस चारों ऑप्शन में हम किसके लिए उपयोग कर सकते हैं? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। न्यूक्लियन में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। आप यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन बी, 17 का बी। 18 का रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है। रेडियोधर्मी में पदार्थ जो होता है क्या क्या उत्सर्जित करता है, क्या क्या उससे निकलता है? इसमें अल्फा कण भी होते हैं, बीटा कण भी होते हैं, गामा कण, यानी कि इनमें से सभी ये तीनों होगा। ठीक है, इनमें से सभी ये तीनों निकलते हैं। आगे बढ़ते हैं। हाइड्रोजन के जलने से संबद्ध प्रक्रिया है, यानी कि हाइड्रोजन जब जलता है तो कौन सा प्रक्रिया, इस प्रक्रिया कौन सा प्रक्रिया है? ठीक है, हाइड्रोजन के जलने से इन चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन से संबद्ध प्रक्रिया है? ठीक है, जिससे जुड़ा हुआ है, इसका मतलब हुआ कि हाइड्रोजन जलने से इन चारों में कौन से इससे जुड़े हुए हैं? तो अब क्या हो सकता है? ऑक्सीकरण। ठीक है, इसका ऑप्शन होगा ऑक्सीकरण। नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो क्या होना चाहिए? नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, कौन ऐसा चीज़ है जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है? तो वो है अम्ल। अम्ल जो है, जब नीले लिटमस पत्र पर हम अम्ल को गिराएंगे, उसके बूंद को गिराएंगे, तो वो लिटमस पेपर लाल हो जाता है। तो समझ जाएंगे कि वह अम्ल है। किसी भी लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। ठीक उसी प्रकार का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में पूछा जा चुका है। लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है तो क्या होता है, होगा, वो होगा बी, ऑप्शन बी होगा क्षार। ठीक है, आइए, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? मानव रक्त का पीएच मान 7.4 होता है, ऑप्शन सी। ठीक है, दूध का पीएच मान कितना होता है? तो यहाँ ऑप्शन दिए हुए 6.1, 6.2, 7.4, 8.7, ये चारों ऑप्शन नहीं होंगे। दूध का पीएच मान होता है 6.6, दूध का पीएच मान होता है 6.6। आप यहाँ देख सकते हैं, कभी कभी ऐसा होता है कि चारों ऑप्शन नहीं होते हैं। दूध उदाहरण है, दूध किसका उदाहरण है भाई? तो इमल्सन का उदाहरण है। इसका सही उत्तर होगा सी, 24 का सी। गैल्वेनिक सेल में परिवर्तित होती है। गैल्वेनिक सेल में क्या परिवर्तित होती है? तो रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होता है। गैल्वेनिक सेल में रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होता है, यानी कि परिवर्तित होता है। तो 25 का बी ऑप्शन होगा। ठीक है, चिकित्सा शास्त्र का जनक, फादर ऑफ मेडिसिन किसे कहा जाता है? तो फादर ऑफ यानी हिपोक्रेटस को कहा जाता है। यहाँ चार ऑप्शन है, अरस्तु, थियोफ्रेस्टस, हिपोक्रेटस एंड गैलन। तो फादर ऑफ मेडिसिन हिपोक्रेटस को कहा जाता है। आप यहाँ पर ऑप्शन सी होगा, 26 का ऑप्शन सी होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 26 का सी होगा, 27 का अब हम चर्चा करेंगे। पीडोलॉजी में अध्ययन किया जाता है। पीडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों में कौन सही होंगे? तो पीडोलॉजी में भूमि का अध्ययन किया जाता है। तो चारों में ऑप्शन बी सही है। ठीक है, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। सर्वप्रथम वायरस की खोज किसने की थी? यानी कि सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? तो इसका सही उत्तर होगा इवानोवस्की। इवानोवस्की जो थे उन्होंने वायरस की खोज की थी। ठीक है, एडवर्ड जेनर ने खोज की। एडवर्ड जेनर ने किस चीज़ की खोज की थी? तो चेचक की टीके की। ऑप्शन होगा डी, 29 का ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं। HIV संबंधित है। HIV संबंधित है। HIV किससे संबंधित है? HIV वायरस से संबंधित है। HIV वायरस से संबंधित है। इससे होने वाले जो रोग होते हैं वो उसका नाम है एड्स, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। ठीक है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। आप यहाँ देख सकते हैं। ग्वाइटर रोग से बचा जा सकता है और कुछ समुद्री खरपतवार खाने से इसका इलाज होता है, क्योंकि इनमें प्रचुर मात्रा में
होता है। क्या होता है भाई? आयोडीन होता है। आयोडीन के सेवन करने से ग्वाइटर रोग से बचा जा सकता है। ठीक है। किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? तो इसका सही उत्तर है साइकस। साइकस एक ऐसा पौधा है जिसमें बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है। लौंग, आप लोगों ने लौंग खाया होगा। क्लोव, इसको इंग्लिश में क्लोव कहा जाता है। होता है, क्या होता है? लौंग क्या है? एक फल है या फिर वर्धिकलिका है या फिर शुष्क पुष्पकलिका है या बीज है? इसका सही उत्तर होगा शुष्क पुष्पकलिका। लौंग एक शुष्क पुष्पकलिका है। ठीक है, यानी कि इसका ऑप्शन होगा सी। आगे बढ़ते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो प्रकाश फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि ऑप्शन डी 34 का डी होगा। 34 का डी। आगे बढ़ते हैं। जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जीन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? जीन शब्द का प्रयोग सबसे पहले जोहानसन ने किया था, यानी कि 35 का डी। क्वेश्चन नंबर 36। निम्न में से कौन से गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती है? इनमें से कौन सी गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती है? तो इस क्वेश्चन में थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़न है। कहीं कहीं इसका ऑप्शन CO2 है। तो यहाँ हम दो ऑप्शन ले सकते हैं। यहाँ दो ऑप्शन हो सकता है, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। ठीक है। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? रेबीज की टीके की खोज किसने की थी? तो इसकी टीके की खोज की थी लुईस पास्चर ने। लुई पास्चर ने की थी। ठीक है, यानी ऑप्शन बी। अब आइए, मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी होती है। कहाँ होती है मनुष्य की त्वचा? इनमें से सबसे मोटी कहाँ होती है? तो तलवे पर। ठीक है। शीत रक्तीय प्राणी है। इनमें से शीत रक्तीय प्राणी कौन है? ठीक है। कोल्ड ब्लडेड एनिमल कौन से हैं इसमें? मैमल्स या फिर लिविंग थिंग्स। कोल्ड ब्लडेड लिविंग थिंग्स इसमें कौन कौन से हैं आप देख सकते हैं। मछली, मेढक, छिपकली, सभी, यानी कि मछली, मेढक, छिपकली तीनों जो हैं शीत रक्तीय प्राणी हैं। तो इसका ऑप्शन हो सकता है हमारे अनुसार डी। ठीक है, 39 के डी। क्वेश्चन नंबर 40। वृक्षों की आयु वर्षों में निर्धारित की जाती है। किसके द्वारा भाई? तो वृक्षों की आयु वर्षों में निर्धारित किसके द्वारा की जाती है? तो वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर। इसका ऑप्शन होगा डी, यानी कि 40 का डी। आइए क्वेश्चन नंबर 41। ठीक है, इस पर हम चर्चा करते हैं। कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? लैटेराइट मिट्टी, यानी कि लैटेराइट मिट्टी जो होती है कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है। ये खासकर महाराष्ट्र के एरिया में पाए जाते हैं, यानी कि ये देखिए ऑप्शन हुआ सी। आइए आगे बढ़ते हैं। किस मिट्टी का स्थानीय नाम रेगुड़ है? किस मिट्टी का स्थानीय नाम रेगुड़ है? तो इसका सही उत्तर होगा काली मिट्टी। काली मिट्टी को रेगुड़ मिट्टी भी कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पुरानी जलोढ़ मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? पुरानी जलोढ़ मिट्टी बांगर के नाम से जानी जाती है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी 43 के ऑप्शन बी होगा। ठीक है, अब आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 44। निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसल नहीं है? निम्नलिखित में से कौन खरीफ फसल नहीं है? तो धान आते हैं। धान तो खरीफ फसल में आता है भाई। मक्का भी खरीफ में आता है, ज्वार भी खरीफ में आता है। तो एक ऑप्शन बचा डी, चना। चना जो है खरीफ फसल नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन रबी की फसल नहीं है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो दोनों क्वेश्चन है 44 और 45 बहुत इंपॉर्टेंट है।
किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में बार बार पूछा जा चुका है। आइए इसको देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से रबी की फसल नहीं है? तो गेहूं तो रबी की फसल है, जौ और मसूर भी रबी की फसल है। तो एक फसल बची मूंगफली। मूंगफली जो है रबी की फसल नहीं है। दही में कौन सा जीवाणु यानी बैक्टीरिया पाया जाता है? तो लैक्टोबैक्टर, ये सभी जानते हैं। लैक्टोबैक्टर जो है दही में यही जीवाणु पाया जाता है। इसका सही उत्तर होगा ए, यानी 46 का ए। दूध का घनत्व किस यंत्र से ज्ञात की जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी लोग जानते हैं। लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर एक ऐसा यंत्र है जिससे हम दूध का घनत्व जांच सकते हैं। इससे दूध में कितना पानी है और इससे पता चल जाएगा। ठीक है। ऊँट अपने कुबड़ का उपयोग किस कार्य के लिए करता है? ऊँट अपने कुबड़ का प्रयोग वसा के संग्रह के लिए करता है। तो इसका ऑप्शन होगा बी, 48 का बी। ठीक है। 49, ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड जो है दुग्ध विकास से यानी दूध के उत्पादन से संबंधित है। ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर 50, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड NBBD, ठीक है, की स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1965 यानी 16 जुलाई 1965 में इसकी स्थापना हुई थी। और ये कहाँ हुई थी? ये हुई थी आनंद में। आनंद गुजरात में है आनंद, वहीं पर इसकी स्थापना हुई थी NBBD की 1965 में। यानी कि इसका हेडक्वार्टर जो है आनंद में ही है। ठीक है। आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। हमने 50 क्वेश्चनों पर चर्चा की। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में बार बार पूछे जा चुके हैं। एक बात और कहना चाहूँगा दोस्तों, जिन लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको समय समय पर आने वाले अपडेट्स मिल सकें। अगली वीडियो का आप इंतज़ार कीजिए दोस्तों, जल्द ही रिलीज होगी। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।